सारे देशवासियों को नमस्ते, प्रणाम, नमस्कार, जय सिया राम। अभी कोविड बहुत ज़्यादा परेशान किए हुए है और इस परेशानी में क्या परेशानी है, हमारे बॉडी का ऑक्सीजन लेवल एकदम ढेर गिर रहा है। डरे मत, भयभीत ना हो, जो दवा वगैरह है उसका पालन अनुपालन करें। खैर, अब मैं बता रहा हूँ, इसको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। ये हमारा दोनों नोज है, तो एक नाक से पहले हम श्वास लेंगे, फिर दूसरे से। अब इसमें देखना है कि नाक कौन सा हमारा जाम है और कौन सा खुला हुआ है। तो जो नाक आपका जाम है, बंद है, उसी नाक को आपने बंद कर दिया यूं। जैसे ये राइट वाला जाम है तो आपने राइट वाले को बंद कर दिया, या लेफ्ट वाला जाम है तो लेफ्ट वाले को आपने बंद कर दिया। और इस राइट वाले से मेरे ब्रीदिंग पैटर्न पे आप ध्यान देंगे। लंबी सांस लेनी है, 30 स्ट्रोक मात्र, 30। इसको झटके से बाहर फेंकना है। सिंगल नोज से हमने लिया, उसके बाद एकदम आराम से, सहज सरल। कोई ज़रूरी नहीं है पद्मासन पे बैठें, कोई ज़रूरी नहीं, अगर पालथी बहुत देरों का नहीं लगता है तो पालथी ना लगाएं, चेयर पे बैठ जाएं और आराम से 30 स्ट्रोक आपने इसे लिया। 30 बार अब केवल आराम से श्वास आने दे, जाने दे, लेकिन बॉडी को हिलने नहीं देंगे, ये ध्यान दें। ये 30 बार मन आपका शांत हो जाएगा। जो शरीर में भय है, जो डर है, जो असहजता आप महसूस कर रहे हो, उसमें निश्चित रूप से आपको राहत आएगी। उसके बाद ये थर्ड पैटर्न है, मुंह से लंबी सांस लेंगे। ये मात्र 5। आपका ऑक्सीमीटर डेफिनेट बढ़ा हुआ पाया जाएगा। ये तो 3 हो गया, चौथा ये। पांचवा। इसे भी जितनी क्षमता है उतना करें। भयभीत ना हो, बिल्कुल भयभीत ना हो, बिल्कुल भयभीत ना हो। डरे मत। और मैं यह जो बार बार बोल रहा हूं कि बिल्कुल भयभीत ना हो, सचमुच में डरे मत। यह संकटकालीन समय है, न डरें न किसी को डराएं। लेकिन जो कोरोना का प्रोटोकॉल है मेरे भाइयों, उस पे ज्ञान और विज्ञान मत लगाओ। ज्ञान विज्ञान आप अपना मत लगाओ, उसके लिए डॉक्टर हैं। अगर आप पे कोई मुकदमा हो जाता है तो उसके लिए वकील हैं। आप इस पे दिमाग बिल्कुल ना लगाएं और कोविड के प्रोटोकॉल का हर हाल में पालन करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।